अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब? सब दोस्तों का ठीक है? तबीब चैनल से शबाज बोल रहा हूँ जनाब। आज एक ज़बरदस्त किस्म की मेडिसन लेके आया हूँ। जो लोग कहते हैं कि हमें एलर्जी, खांसी, ज़ुकाम, जिस्म में दर्द, बुखार होता है और हर वक्त नाक बहता रहता है, नाक से पानी आता रहता है, छींकें आती हैं, तो उनके लिए बड़ा ज़बरदस्त किस्म का फार्मूला है। और मौसमी बुखार के लिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ये मेडिसन है। तो आपने ये मेडिसन खानी है, इंशाल्लाह आपका जितना बुखार पुराने से पुराना हुआ और खांसी नज़ला ज़ुकाम हुआ ठीक हो जाएगा। सबसे पहले जो है मेडिसन है वो है पॉन्स्टॉन। पॉन्स्टॉन बेसिकली मेफनिक एसिड साल्ट है इसका, और फेज़र फार्मास्यूटिकल कंपनी ने इसे बनाया, और 30 रुपीज़ 10 गोलियों की प्राइस है। ये एंटी रूमेटिक और एंटी इन्फ्लामेटरी और बुखार के लिए दवाई है। दूसरी जो है मेडिसन है वो है एरिनिक। एरिनिक बेसिकली जो है ये एबड फार्मास्यूटिकल कंपनी की मेडिसन है। इसका साल जो है एबुप्रोफेन और सीटोएफिड्रिन है। ये नज़ला ज़ुकाम, बुखार, फ्लू, सर दर्द में फौरी आराम के लिए मेडिसन है, और 40 रुपीज़ प्राइस है इसकी 10 गोलियों की। और जो लास्ट पे एम मेडिसन है वो है वोक्साकिन। वोक्साकिन बेसिकली लिवोफ्लैक्सासिन साल्ट है इसका, 250 मिलीग्राम है ये, और हाई नून फार्मास्यूटिकल कंपनी ने इसे बनाया है, और इंतहाई मुनासिब प्राइस है इसकी, 180 रुपये प्राइस है इसकी। ये तीनों मेडिसन आपने बाज़ार से परचेज़ कर लेनी है, और करना ये है आपने कि एक एक गोली आपने सुबह शाम खानी है। अगर दर्द ज़्यादा है तो 5 3 टाइम खा सकते हैं, बाकी 2 टाइम खानी है दवाई आपने। तो इंशाल्लाह आपका जितना पुराने से पुराना बुखार हुआ, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू हुआ, वो ठीक हो जाएगा एक ही दिन में। इंतहाई सस्ती सी दवाई है, स्टोर से परचेज़ करें और खाएं, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। बाकी जनाब, अगर सेम टू सेम ये मेडिसिन नहीं मिलती तो आप साल्ट भी परचेज़ कर सकते हैं। एरिनिक, पॉन्स्टॉन मतलब मेफनिक एसिड और लिवोफ्लैक्सासिन, ये परचेज़ कर लें बाज़ार से और खाना शुरू कर दें, आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। खाने में आपने परहेज़ करना है, ठंडी चीज़ें, खट्टी चीज़ें और बाकी चीज़ें ये आपने परहेज़ करनी है, तो इंशाल्लाह बफ़ज़ल खुदा आप 2 से 3 दिनों में ठीक हो जाएंगे। मज़ीद लोगों तक ये मेरी वीडियो शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और मेरा पेज जो है फेसबुक का मतलब शबाज़ के नाम से, उसको भी फॉलो करें। ओके जी, जज़ाकल्लाह।